अदरक का सूप बहुत यम्मी बना है, विश्वास कीजिए ये बहुत टेस्टी है। तो चलिए झटपट इसकी रेसिपी देखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं अपरांजू रेसिपी से अंजू गुप्ता। और मैं अपरा। आज हम सर्दियों का स्पेशल अदरक का सूप बनाने जा रहे हैं। अदरक सर्दियों में बहुत फायदा करती है, सर्दी जुकाम से तो बचाती ही बचाती है ये पेट दर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद है। हम तो कहते हैं कि सर्दियों में हफ्ते में एक बार अदरक का सूप जरूर पीना चाहिए। तो चलो मिलकर बनाते हैं गरम गरम अदरक का सूप। अदरक का सूप बनाने के लिए मैंने ये 2 पीस अदरक के लिए है। ये मैं 4 लोगों के लिए सूप का बता रही हूँ। 2 पीस अदरक की इतना सफिशियंट है। 1/4 चम्मच हींग का इस्तेमाल करेंगे। 1 चम्मच जीरा है। आधा चम्मच काला नमक है। थोड़ा सा सफेद नमक है। 1 चम्मच के करीब देसी घी है। और एक नींबू लिया है मैंने। सबसे पहले अदरक को छीलकर मैंने पीसीस में काट लिया। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, मिक्सी में अच्छी तरह से पीस लेंगे। मिक्सी में इसको चलाने के बाद मैं इसको 4 कप पानी में घोल लूंगी, क्योंकि ये तो अच्छी तरह से पानी डालकर हमने पीस लिया है। और एक सूप छानने की छलनी से इसको पानी समेत हम इसको छान लेंगे, ताकि और इसको कलछी से अच्छी तरह से दबा दबा कर छानना है, ताकि अदरक के सभी गुण पानी में आ जाए। ये देखिए इस तरह से दबा दबा के मैंने पानी में छान लिया। ये 4 कप पानी का इस्तेमाल किया है मैंने। और अब गैस ऑन कर कर जिस पानी में हमने अदरक का रस को छाना था उसको उबलने के लिए रख देंगे और एक अच्छे बॉयल आने का वेट करेंगे। अब इसमें हम सूप में बॉयल आने के बाद 5 मिनट के लिए गैस को कम कर कर सूप को पकने देंगे। फिर इसमें काला नमक डालेंगे, सफेद नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब फाइनल स्टेज पर अब हम इसमें रस डाल रहे हैं। नींबू का रस डालने से जो अदरक का जो थोड़ा कसैलापन होता है, कड़वापन होता है, जो बहुत तीखी होती है, वो कम हो जाती है। फाइनली हमने घी डालकर छौंक का बर्तन गैस पर रखा। इसमें हींग इसमें बहुत जरूरी है और अच्छी तरह हींग डालने में कंजूसी ना करें। और जीरा क्रैकल होने का वेट करेंगे जीरे का। और अब हम जब जीरा क्रैकल हो जाएगा तो सूप जो हमारा अदरक का सूप है उसमें हम फाइनली डाल देंगे। और इसको गरम गरम ही चलाते हुए अपने सूप के बोल या कप में हम सर्व करेंगे। क्योंकि हींग और जीरा नीचे बैठ जाती है, इसीलिए अच्छी तरह से नीचे से मिक्स कर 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 ताकि हींग और जीरा सभी इस तरह से मिक्स कर कर हमें बोल में सर्व करना है, कप्स में सर्व करेंगे। ये अदरक का सूप पीने के लिए तैयार है। ये बहुत हेल्दी है और सर्दियों में तो बहुत फायदा करता है। आप इसको जरूर ट्राई कीजिए। आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो प्लीज़ इसको लाइक करना, व शेयर करना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलना और बेल आइकॉन को जरूर से प्रेस करना ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे।